भाई मैं मजदूर लेकर आऊँ, सारा काम कर देगा इधर से इधर को। ईसा अब ऐसा तो खांसी है। खांसी किन्ने बताई मुझे? खांसी दवाई ले आया मैं। चल तो ठीक है, सार करिए फिर। आओ बताओ बताऊँ तुम्हें। बताओ। लाल टिल्ले जो है ना, हाँ वो वहाँ पहुँचाने है बस। बिल्कुल काम हो जाएगा, बेफिक्र रहो। बस कर दो जल्दी। फांसी का खाता लिखाओ। Fiore.